जय हिंद गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो गाइस, आज आप सभी का जैसे कि पता है आरआरबी एनटीपीसी 2022 का कंप्यूटर बेस एग्ज़ाम हो चुका है। और आज के डेट से यानी 11 तारीख और 12 तारीख को टाइपिंग टेस्ट के लिए एग्ज़ाम होना है। जिस भी कैंडिडेट का CBT 1 और CBT 2 क्वालिफाई कर गया है उसका 11 और 12 तारीख यानी आज से और कल की डेट में टाइपिंग टेस्ट एग्ज़ाम होना है दोस्तों। जैसे कि आप सभी को पता है प्रवेश पत्र जारी कर दिया गया है। टाइपिंग टेस्ट एग्ज़ाम भी स्टार्ट हो गया है आज से। और गाइस, आप सभी के लिए ये नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है और आप सभी को हम इनमें ये बताएंगे। आज आपका टाइपिंग टेस्ट है और कल है, तो आपको क्या क्या टाइपिंग में करना है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि टाइपिंग पिछले 10 दिन 12 दिन लास्ट में ही पता लग गया था आप लोगों का एग्ज़ाम 12-11 तारीख को टाइपिंग टेस्ट होना है दोस्तों। और आप लोगों को बस हम ये इत्तला करना चाहते हैं कि आप लोग इनमें ये गलतियां मत करना। टाइपिंग टेस्ट को लेके कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हम जानकारी देंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है बहुत से बच्चों को टाइपिंग टेस्ट का अनुभव नहीं है, बट वो एक्सपीरियंस कर रहे हैं। पिछले 10 से 15 दिन से तैयारियां कर रहे हैं टाइपिंग की। उनको किस चीज़ की तैयारियां करनी चाहिए वो हम थोड़ा सा बता देते हैं। प्रवेश लास्ट अपडेट पे अब आपको कैसा नोटिफिकेशन मिलना इसके बारे में आपको हम थोड़ी जानकारी दे देते हैं। अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो एग्ज़ाम से पहले इस वीडियो को थोड़ा सा देख लें। आपके लिए टाइपिंग के लिए नहीं है, बस आपको ये इन्फॉर्मेशन हम आपको बताएंगे कि आपको जो टाइपिंग टेस्ट होना है वहाँ पे आपको किन बातों का ध्यान रखना है दोस्तों, ताकि आप ये गलतियाँ ना करें और आपका टाइपिंग टेस्ट बहुत ही बढ़िया रहे। तो गाइज़, हम स्टार्ट करते हैं आपको बिना टाइम वेस्ट करे ही एग्ज़ाम के शेड्यूल 10 मिनट और आप लोगों को तैयारी कैसी करनी है। अगर इंग्लिश में आपका एग्ज़ाम होता है तो दोस्तों आपको इंग्लिश में आपको 300 वर्ड के टाइपिंग करना होगा और हिंदी में अगर करना है तो आपको 250 वर्ड का टाइपिंग करना होगा दोस्तों। जैसा कि आप लोगों को पता है नोटिफिकेशन रेलवे की तरफ से आ गया है और हिंदी फ़ॉन्ट में करते हैं तो आपको कृति देव और मंगल फ़ॉन्ट में आपको करना होगा दोस्तों। हिंदी टाइपिंग 250 वर्ड देना होगा आपको 15 मिनट के में। और इंग्लिश में आपको 300 वर्ड की टाइपिंग स्पीड दिखानी होगी दोस्तों। तो दोस्तों, आप सभी के लिए इन्फॉर्मेशन ये है, अगर आप चाहते हैं आपका टाइपिंग क्लियर हो जाए और टाइपिंग टेस्ट में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो, तो आप सभी को बस 5 मिनट का एग्ज़ाम से पहले 5 मिनट आपको रेस्ट देना है उंगलियों में और आपको वार्म अप करने हैं। बिल्कुल आपको 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट ट्रायल भी दिया जाएगा दोस्तों। जैसा कि आप ट्रायल घर पे करते हैं वैसे ही आपको वहाँ पे कीबोर्ड और सिस्टम चेक करने के लिए आपको दिया जाएगा। 10 मिनट का टाइम होगा और 10 मिनट में आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो सिस्टम है कीबोर्ड है ठीक है या नहीं है, आपकी जो हाइट है कितनी है। और दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है आपका जो टाइपिंग टेस्ट होना है वो बिल्कुल नॉर्मली कीबोर्ड रहने वाला है। जैसा कि आप लोग घर में टाइपिंग करते हैं वैसे ही रहने वाला है दोस्तों। तो गाइज़, आप सभी को वार्म अप के लिए 2 मिनट का टाइम दिया जाएगा। 1 मिनट का टाइम रहेगा, उसमें आपको अपने फिंगर्स और कीबोर्ड की जांच कर लेनी है, उंगलियां चेक कर लेना है, फिंगर कीबोर्ड चेक कर लेना है, जैसा कि आपको आगे परेशानी ना हो। 15 मिनट तक आपको डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए दोस्तों। तो गाइज़, आप सभी के लिए नोटिफिकेशन और आपका जब ये क्लियर हो जाएगा 15 मिनट के बाद और आपका जल्दी ही रिज़ल्ट जारी कर दिया जाएगा। जैसा कि नोटिफिकेशन में आया हुआ है, इनका रिज़ल्ट 1 हफ्ते से 10 दिन के अंदर अंदर जारी कर दिया जाएगा दोस्तों। और आप सभी के लिए नोटिफिकेशन रेलवे का बड़ा अपडेट आ रहा है। तो इसके बाद आपका एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा दोस्तों। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आप अपना लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं, आपकी क्या मेरिट रहने वाली है, किस बेस पे आपका सिलेक्शन होगा वो भी हम बता देंगे। रिजल्ट आएगा मैं आपको बता दूंगा आपका मेरिट क्या बनने वाला है, परसेंटेज। इसके बेस पे आपको किया जाएगा सिलेक्शन। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते ही आपका सिलेक्शन है दोस्तों। तो गाइज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी नौकरी के साथ। अब तक के लिए जय हिंद।